मौसम बदलना और धूल मिट्टी एक ऑब्जर्वेशन फाइंडिंग है। मरीज बताता है कि मौसम बदलता है तब मुझे दिक्कत होती है। फूड और एनिमल्स या किसी एंटीबायोटिक से अगर वो एलर्जिक है तो उसके लिए एक टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं कॉम्प्रिहेंसिव एलर्जिक टेस्ट। तो ये चीज कंफर्म करता है कि उसको किस किस चीजों से परेशानी है जो उसको ट्रिगर करता है। अब ये सब पता होने के बाद भी पेशेंट कहता है सर मैंने इन सब चीज़ों के लिए परहेज भी कर लिया, सब कुछ कर लिया, फिर भी मुझे दिक्कत हो रही है, क्योंकि 3 चीज़ें इनसे भी ज़्यादा क्रूशियल हैं जिनको बोलते हैं एंजाइटी, स्ट्रेस एंड ओवरथिंकिंग। इन 3 चीज़ों पे हमें ज़्यादा काम करना है क्योंकि ये तीनों चीज़ें हमारे लंग्स के रिसेप्टर्स को एक्टिव करती हैं जिसकी वजह से हमारा सांस फूलना स्टार्ट हो जाता है। अब ये सारी चीज़ें पता होने के बाद आप अपने पल्मोलॉजिस्ट को दिखाइए जिसकी वजह से वो आपका बेहतर इलाज कर पाएंगे।